نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم محترم سامعین گزشتہ نشست میں حضرت مخدوم جہانیہ جہاں گشت رحمۃ اللہ علیہ کے حالت زندگی کے کچھ پہلو پیش کیے گئے تھے آج کی اس نشست میں اس مضمون اور حضرت کے حالات زندگی کے اور بقیہ جو عظیم پہلو ہے اس کا ذکر کیا جا رہا ہے ایک بار حدود بخارا سے شیخ زادہ معظم 30 ہمراہیوں کے ساتھ خدمت میں دہلی آئے یعنی 30 افراد کے ساتھ ساتھیوں کے ساتھ شیخ زادہ یعنی حضرت کے شیخ فردہ نے دہلی آئے حضرت مخدوم جہانیہ جہاں گشت رحمۃ اللہ علیہ بہت خوش ہو کر ان سے بغل گیر ہوئے یعنی معانقہ کیے گلے ملے اور پوچھا کہ اس غرض سے آئے ہو عرض کیا کہ قدم بوسی اور تربیت حاصل کرنے کے لیے تو فرمایا مبارک ہو لیکن بہتر ہے کہ دہلی کے شیخ الاسلام یعنی سلطان فیروز شاہ کے پیر شیخ علاء الدین کے پاس ٹھہرو وہ تمام مشائخ کے سردار ہیں میں تم کو اپنے یہاں سے جانے کو نہیں کہتا لیکن جہاں تمہیں انشراح حاصل ہو شرح صدر یعنی جہاں اطمینان ہو رہا ہے وہیں قیام کرو شیخ زادہ جہاں تمہیں انشراح حاصل ہو وہیں قیام کرو یعنی وہیں رہو شیخ زادہ معظم نے کہا کہ میں تو آپ ہی کے قدموں کے سائے میں ٹھہروں گا یہ سن کر حضرت مخدوم جہانیہ نے خادم کو کہا کہ ان کو کچھ کھلاؤ میں تو روزے سے ہوں ایک بار کچھ درویش عرب سے آئے کچھ صوفیہ حضرت مخدوم جہانیہ نے ان سے پوچھا کس خاندان سے ہو عرض کیا سیدی احمد کبیر رفاعی رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے فرمایا حضرت سید احمد کبیر سے میں نے خرقہ پہنا ہے رحمۃ اللہ علیہ اور انہوں نے مجھ کو خرقہ پہنانے کی اجازت دی ہے یعنی خلافت وہ صوفی تھے اور سنت کے مطابق کپڑے پہنتے تھے اس کے بعد اور سنت کے مطابق کپڑے پہنتے تھے اس کے بعد درویشوں کو نصیحت کی کہ تم علم شریعت پڑھو یعنی شریعت کا علم حاصل کرو سنت کے پابند رہو سنت پر عمل کرو اور بدعات سے بچو پھر ان کو توبہ کی تلقین کی اور خرقہ پہنایا یعنی خلافت عطا فرمائیں دربار شاہی سے تعلقات پہلے ذکر آ چکا ہے کہ سلطان محمد تغلق نے حضرت مخدوم جہانیہ کو شیخ الاسلام بنا کر ان کے تصرف میں 40 خانقاہیں دی تھیں یعنی جو بادشاہ تھا اس دور کا حضرت کو نگران کار بنا دیا تھا 40 خانقاہوں کا لیکن وہ ان کو چھوڑ کر حج کے لیے تشریف لے گئے حضرت خود فرماتے ہیں کہ اگر میں ان خانقاہوں کو چھوڑ کر حج کو نہ چلا جاتا تو مغرور ہو جاتا اور کیچڑ میں پڑا رہتا الدر المنظوم سے یہ عبارت لی گئی ہے یعنی بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ اتنے خانقاہوں کی ذمہ داری رکھ کے فرائض سے غافل نہیں حضرت حج فرض ہے نا حج کے لیے روانہ ہوں گے اور اس کی فکر نہیں کیے کہ میرے جا کے آنے تک کوئی اور اس کا متولی بن جائیں گا یعنی عہدوں کی کوئی خواہش یا لالچ نہیں دی عہدے کو کوئی اہمیت نہیں دیتے سبحان اللہ یعنی صوفیہ کے نزدیک اولیاء اللہ کے نزدیک جو حقیقی اولیاء صرف قرب الہی ان کو مقصود تھا ان کو اس سے ہٹ کر کوئی چیز نہیں دنیا کے عارضی ناپائیدار جو عہدے ہیں عارضی جو عہدے اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی ان کے پاس یعنی چند دنوں کے لیے یا چند
لمحات کے لیے یا چند سالوں کے لیے جو عہدے دیے جا رہے ہیں اس پر انسان ہمیشہ باقی رہنے والا نہیں ہے دنیا میں، تو عہدے کی کوئی حیثیت اہمیت نہیں ہے، قرب الہی کی اہمیت ہے. قرب الہی اگر حاصل ہو جائے تو اللہ تعالیٰ وہ قیامت کے دن عہدہ عطا فرمائے گا، وہ درجہ کہ اس درجے سے بہتر دنیا کا کوئی درجہ نہیں ہو سکتا. حج اور سیاحت کے بعد، سفر کے بعد ہندوستان واپس آئے تو سلطان فیروز شاہ کو ان کی ذات اقدس سے بڑی عقیدت پیدا ہو گئی، یعنی محبت بادشاہ بہت ہی تقدس حضرت کا سمجھنے لگا. چنانچہ شمس سراج عفیف اپنی تاریخ فیروز شاہی میں رقم دراز ہے لکھتے ہیں کہ حضرت سید جلال الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہر دوسرے یا تیسرے سال مقام اوچا سے سلطان کی ملاقات کے لیے تشریف لاتے، دونوں کے درمیان بے حد محبت تھی. دونوں اس محبت میں اضافہ کرنے کی کوشش کرتے. جب حضرت سید جلال الدین اوچا سے تشریف لاتے، یعنی وہ بادشاہ بھی حضرت کا معتقد تھا، حضرت کا چاہنے والا تھا اور حضرت بھی اس سے محبت کرتے تھے، تو حضرت سال یعنی ہر دوسرے سال یا تیسرے سال اپنے مقام سے بادشاہ سے ملاقات کے لیے تشریف لے جاتے. ہو رہا جب حضرت سید جلال الدین مقام میں اونچا سے تشریف لاتے اور فیروز آباد کے قریب پہنچتے تو بادشاہ مقام مند تک استقبال کے لیے جاتا، اور جب دونوں میں ملاقات ہوتی بادشاہ حضرت سید کو بڑے اعزاز و اکرام سے شہر میں لاتا، بڑے احترام کے ساتھ استقبال کرتے. وہ کبھی تو منارہ سے مقام، منارہ ایک مقام ہے، ایک منارہ سے متصل کوشک معظم کے اندر شفا خانے میں کبھی شہزادہ فتح خان مرحوم کے حضیرے میں قیام فرماتے. یہ مقامات ہیں، اس جگہ پہ حضرت رہتے تھے. کبھی جب سید السادات سیدوں کے سید اپنی قیام گاہ سے مقررہ طریقے کے مطابق سلطان فیروز کی ملاقات کے لیے تشریف لاتے اور جیسے ہی وہ محل حجاب میں پہنچ کر سلام کرتے، اس وقت بھی فیروز شاہ جام خانے کے اوپر تعظیم کے لیے کھڑا ہو جاتا، یعنی بادشاہ اپنے محل سے اپنے مقام سے اٹھ جاتا، اور جب تک کہ حضرت سید محل حجاب تک نہ پہنچ جاتے اسی طرح کھڑا رہتا، یعنی حضرت محل کے باہر جانے تک، حضرت جب تک نظر آتے اس وقت تک بادشاہ ٹھہرا رہتا. حضرت کی نگاہوں سے، یعنی بادشاہ کی نگاہوں سے حضرت جب غائب ہو جاتے آگے بڑھ جاتے تو جب بادشاہ اپنی جگہ بیٹھتا تھا. یہاں پر حضرت سید سلطان کو سلام کرتے اور سلطان سلام کا جواب دیتا، حضرت بادشاہ کو سلام کرتے تھے پھر بادشاہ حضرت کے سلام کا جواب دیتا. جب حضرت سید نظروں سے غائب ہو جاتے اس وقت سلطان اپنے تخت پر بیٹھتا. سبحان اللہ، یہ حضرت مخدوم جہانیہ رحمۃ اللہ علیہ. سبحان اللہ، کیا حسن ادب تھا جو سلطان حضرت سید مخدوم جہانیہ رحمۃ اللہ علیہ کے لیے بجا لاتا تھا، یعنی بادشاہ بھی ادب کرتا تھا حضرت کا. سلطان بھی دوسرے تیسرے روز حضرت سید مخدوم جہانیہ جہانگش رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ پر ملاقات کے لیے جاتا. حضرت جہاں پہ قیام کیے ہوئے رہتے ہیں وہاں جا کے بادشاہ ملاقات کرتا تھا، اور دونوں میں بڑی محبت آمیز گفتگو ہوتی، یعنی محبت سے ملی ہوئی محبت والی گفتگو ہوتی. اونچا اور دہلی کے باشندے، یہ دو مقامات ہیں، اونچا اور دہلی کے باشندے اپنی اپنی حاجت ضرورت رہنے والے وہاں کے اور غرض کے حضرت سید کی خدمت میں پیش کرتے اور اپنے خدام کو حکم دیتے کہ ان باتوں کو قلم بند کریں، یعنی لوگ اپنے اپنے پریشانیاں جو مسائل ہیں حضرت کے پاس ذکر کرتے اور حضرت ان کو حل فرما دیتے. اور جب سلطان ملاقات کے لیے آتا تو وہ ضرورت مندوں کے کاغذات اس کی خدمت میں پیش کرتے، یعنی لوگ اپنے اپنی فائل حضرت کو دے دیتے، میرا یہ مسئلہ ہے میرا یہ مسئلہ ہے ہر شخص. تو جب بادشاہ حضرت کے پاس ملاقات کے لیے آتا تو حضرت بادشاہ کے سامنے یہ تمام چیزوں کو رکھ دیتے. سلطان ان کاغذات کو پڑھ کر ہر حاجت مند ضرورت مند کی حاجت روائی کرتا، یعنی جس کا جو مسئلہ ہے وہ حل کرتا تھا. کچھ دنوں قیام فرما کر کچھ دن رہنے کے بعد حضرت سید
ओछा वापस होते तो बादशाह एक मंजिल तक उनको पहुंचाने के लिए जाता। सन 764 हिजरी में सुल्तान फैरोज शाह जाम के खिलाफ ठट्टा पर हमलावर हुआ। एक मकाम है या तो हजरत मखदूम जहानिया ही की मसाई जमीला कोशिशों का नतीजा है बरे। तो हजरत मखदूम जहानिया ही की मसाई जमीला सुल्तान और अहले ठट्टा के दरमियान सुलह हुई। ये हजरत की कोशिशों से ही तो हजरत मखदूम जहानिया ही की मसाई जमीला से सुल्तान यानी उस बादशाह और मकाम ठेट वालों के दरमियान सुलह हुई। वर उस मकाम के खिलाफ बादशाह जंग करने का ऐलान कर रहा था तो हजरत कोशिश करके सुलह कराए। वर शाही फौज के मुहासरे से ठट में कहत पड़ने लगा तो वहाँ के लोग हजरत मखदूम जहानिया की मुदाखलत के खवाह हुए। यानी हजरत से ज़िक्र किए कि हजरत ये मसले को हल करें तो उनकी दावत पर हजरत मखदूम ओचा मकाम से ठट फेरोज शाही लश्कर में तशरीफ़ लाए। आफीफ की तारीख़ फेरोज शाही में है। हजरत सैयद यानी हजरत सैयद मखदूम जहानिया जहाँ गश्त रहमतुल्लाह अलैह जब लश्कर में पहुँचे तो तमाम अहले लश्कर ने दिलो जान से कदम बोसी की कोशिश की पैर चूमने की। हजरत सैयद ने उनसे फरमाया इत्मीनान रखो इंशाल्लाह चंद रोज़ में फतह होगी। जब आगे बढ़े तो सुल्तान फेरोज़ ने नहायत खलूस और अकीदत से इस्तकबाल किया और बहुत ही एजाज़ व इकराम एहतराम के साथ लश्कर में लाया। दोनों ने मुसाफहा किया। हजरत सैयद जलालुद्दीन ने फरमाया रहमतुल्लाह अलैह एक पारसा और सालिहा औरत ठट में मौजूद थी। उसकी दुआ की बरकत से ठट फतह नहीं होता था। मैं खुदा की बारगाह में दुआ करता था लेकिन वो पाक दामन दरमियान में हायल हो जाती थी। यानी एक नेक खातून थी वहाँ पे जिसकी दुआओं की वजह से बादशाह वो मुल्क फतह नहीं कर सक रहा था। उस मकाम वालों की ताईद में थी औरत। जी बादशाह उस मुल्क को उस मकाम को अपने कब्जे में लेना चाह रहा था नहीं हो रहा था फतह। ये खातून की दुआओं की वजह से हो रहा। फिर हजरत भी दुआ कर रहे थे मैं खुदा की बारगाह में दुआ करता था। हजरत बादशाह के लिए दुआ कर रहे थे और वो खातून उस मकाम जिस मकाम पर उन रहती वहाँ के लोगों के हक में दुआ कर रही थी। मैं खुदा की बारगाह में दुआ करता था लेकिन वो पाक दामन दरमियान में हायल हो जाती थी। अब 3 रोज़ हुए कि उस औरत ने जन्नत की राह ली यानी उस औरत का इंतकाल हो गया और वो जन्नत में पहुंच गई और उम्मीद है कि ठट जल्द फतह हो जाएगा। अहले ठट को मालूम हुआ कि हजरत सईद जलालुद्दीन शाही लश्कर में तशरीफ़ फरमा है आए हुए तो उनकी खिदमत में मुतवातिर पयामात रवाना किए यानी मैसेजेस और अपनी मुसीबतों का कंटिन्यू और अपनी मुसीबतों का इजहार किया परेशानियों का। हजरत सईद ने भी इनकी खातिर सुल्तान से कहकर उनको मुतमईन किया और सुल्तान फेरोज शाह ने भी अहले ठट को उनके मुतालबा से दो चंद अता फरमाया। वो लोग क्या क्या चाह रहे थे बादशाह को दे दिया। एक बार सन 781 हिजरी में हजरत मखदूम जहानिया ने दिल्ली को अपनी आमद से शरफ बख्शा और वहाँ तशरीफ लाए। वहाँ पर आए उस वक्त सुल्तान फेरोज शाह सोमाना की मुहिम में दारुस्सल्तनत से सोमाना एक इलाके का नाम सोमाने की मुहिम में दारुस्सल्तनत से बाहर था। इसलिए हजरत मखदूम जहानिया को सुल्तान की मुलाकात के लिए दिल्ली में 10 महीने रुकना पड़ा। इस असना में इस दौरान दिल्ली के बाशिंदे लोग और दूसरे मकामत के लोग खिदमत में हाजिर होकर हर किस्म के मजहबी और रूहानी फ्यूज़ हासिल करते रहे। मजलिसों में कभी दर्स व तदरीस होती कभी शराई फ्यूज़ का मतलब फैज़ मजलिसों में कभी दर्स व तदरीस होती कभी शराई और फ़िक़ही मसाइल की तशरीह होती यानी दीन इस्लाम के जो अहकाम वगैरह उसकी कभी अखलाक व मुआशरत को संवारने की तालीम दी जाती यानी किस तरह लोगों के साथ रहना चाहिए उसकी तरबियत की जाती अच्छे अखलाक की तरगीब दी जाती और कभी सूफियाना गवामिस बारीक बातें व दकायक बारीक बातें बयान किए जाते। इन तमाम मलफूजात को हजरत मखदूम जहानिया के एक मुरीद रवामिस नहीं गवामिस गवामिस वही बारीक बातें दोनों का मतलब एक ही। इन तमाम मलफूजात को हजरत मखदूम जहानिया के एक मुरीद सैयद अलाउद्दीन अली बिन साद हुसैनी ने
जामियाउल उलूम के नाम से मुरतब किया था, जिसका उर्दू तर्जुमा अद्दुर्रुल मंजूम है। बरे ये किताब 855 सफ़े पर मुश्तमिल है, सफ़ात पर। सुल्तान की आदम मौजूदगी में वज़रा और शहज़ादे हर किस्म की खातिर तवाज़ु में लगे रहे, यानी वहाँ के जो बादशाह के वज़ीर थे और बादशाह की जो औलाद, ये सब लोग हजरत की खिदमत में थे और हजरत की अच्छी तरह ज़ियाफ़त करते रहे बादशाह की गैर मौजूदगी में। सुल्तान फ़ेरोज़ शाह का लायक वज़ीर ख़ान जहान क़दम बोसी के लिए आया, तो असनाए गुफ्तगू में उसको नसीहत की, यानी गुफ्तगू के दौरान असनाए गुफ्तगू में उसको नसीहत की कि वह अदल इंसाफ़ में शरीयत का दामन किसी भी हाल में ना छोड़े, यानि शरीयत के मुताबिक अदल इंसाफ़ करे। ख़ान जहान दूसरी मरतबा आया तो बादशाह की तरफ से 34 जोड़े कपड़े लाया। हज़रत मखदूम ने उनको देख कर फरमाया, अगर मशरू है तो पहनूँगा, यानि शरीयत के मुताबिक है लिबास तो मैं वो पहनूँगा, वरना बच्चों की वालिदा के लिए रख दूँगा। ख़ान जहान ने कसम खाई के मशरू है, यानी ये लिबास शरान पहन सकते हैं, जायज़ है। तो हज़रत मखदूम जहानिया को जब इत्मीनान हो गया तो कपड़े कबूल किए, कपड़ों का तोहफा हुआ, और फरमाया मैं बादशाह का दिया हुआ कपड़ा पहन लेता हूँ कि बादशाह का हुक्म बजा लाना वाजिब है। यानी बादशाह जो तोहफ़ा वगैरह दे रहा है अगर वो गैर शराई नहीं है तो उसको कबूल कर लेना चाहिए और ज़रूरी है, क्योंकि बादशाह की इताअत भी वाजिब है। वो उलिल अमरी मिनकुम, या अय्युहल लदीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अमरी मिन, ईमान वालों तुम अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के रसूल की इताअत करो, और तुम्हारे जो हुक्काम है, हाकिम है, बादशाह है, उनकी भी इताअत करो। बशर्ते कि वो खिलाफ शरा काम का हुक्म ना दे, जब तक कि उसका हुक्म शरीयत के खिलाफ और शरीयत से टकराने वाला ना हो तो उसकी इताअत वाजिब। अगर शरीयत से टकरा रहा है तो उसकी इताअत वाजिब नहीं है। दहली के क़याम के ज़माने में, दहली में जब थे हजरत, दहली के क़याम के ज़माने में हजरत मखदूम जहानिया के एक भाई सैयद सदरुद्दीन सुल्तान फ़ेरोज़ शाह से जाकर शाही लश्कर में मिले। वहाँ से हजरत मखदूम जहानिया के पास आए तो अर्ज़ किया कि सुल्तान ने उनको एक गांव 2000 टक्के और खिलात अता किए, एक मतलब एक कस्बा दे दिया बादशाह। एक बार एक शख्स ने आकर अर्ज़ किया कि मैंने हज की नियत की, आप सुल्तान को लिख दें कि मुझको ज़ादेरा इनायत करें सफ़र का जो ख़र्चा है। ये सुनकर मुंशियों से फरमाया सुल्तान को लिख दो, लेकिन ये भी फरमाया कि फ़िका में है कि जो शख्स बादशाहों से खर्च लेकर हज को जाता है उसका हज कबूल नहीं होता। उसी क़याम की मुद्दत में, यानी जो बादशाह से कर्ज लेकर या ज़्यादा सफ़र सफरी जो खर्च है सफ़र का लेकर हज को जाता है उसका हज कबूल नहीं होता, क्योंकि हज इस्तेदात की शर्त पर है ना, भी दूसरे से मांग के जा रहा तो हज फर्दी नहीं हुआ उसको, गलत है वो। हज के मसले में किसी से ताउन नहीं लेना है, इबादत के लिए किसी से ताउन लिए बगैर इबादत करना है। हत्ता कि जैसा उलमा फरमाते हैं कोई वजू करना चाह रहा है तो उसमें भी किसी से मदद नहीं लेना, कोई लाके पानी डाल रहा, कोई हाथ धुला रहा, कोई पैर धुला रहा, तो उसका वजू ही नहीं होंगे, सिवाय ये कि मजबूरी अगर है तो अलग बात है, लेकिन शरीयत में क्या है, फ़राइज़ की अदायगी में किसी से मदद नहीं लेना है। नमाज पढ़ना है किसी की टोपी ले रहे हैं, किसी का ऐसा नहीं, सब अपने उसमें, यानी इबादत के लिए अपना पैसा खर्च करके जाना है। उसी क़याम की मुद्दत में ईदुल अज़हा भी आ गई, जब दिल्ली में थे तो उस वक्त ईदुल अज़हा भी आ गई, और क़ुरबानी की ईद, तो हज़रत मखदूम जहानिया ने ईदुल अज़हा का दिन जिस तरह गुजारा उसकी तफसील नाज़रीन के लिए दिलचस्पी से खाली ना होगा। ईदुल अज़हा की सुबह ये यानी वो वाक़िया बहुत अहमियत वाला है बता रहे हैं। ईदुल अज़हा की सुबह सादिक हुई
तो सुबह की नमाज अदा की यानी फजर की नमाज़। 99 अस्माए इलाही के विर्द से फारिग हुए, हजरत उसका जिक्र करते थे अस्माए इलाही। उससे जब फारिग हुए तो तुलुआई आफ्ताब से पहले, सूरज निकलने से पहले मुसल्ले से उठे, जानिमाज से गुस्ल फरमाया, और जब आफ्ताब किसी कदर बुलंद हुआ सूरज निकलने के थोड़ी देर के बाद, तो पालकी में सवार होकर ईदगाह की तरफ रवाना हो गए। मुअतकिदीन भी साथ थे, तकबीर कहते कहते जाते और हमराहियों में साथ वालों से भी तकबीर कहलवाते। रास्ता आहिस्ता आहिस्ता तय करते ईदगाह के करीब पहुँचे तो पालकी से उतर पड़े। ताज़ा वुजू किया, रीश मुबारक में कंघी की दाढ़ी में, फिर मस्जिद में दाखिल हुए। उस वक्त तक कुछ ज़्यादा लोग नहीं आए थे। मेहराब के सामने पहली सफ़ में जाकर तशरीफ़ फरमा हुए, पहली सफ़ में बैठ गए। मुअतकिदीन पीछे बैठ गए। फजर की नमाज के बाद औराद वज़ायफ़ पढ़ते रहे। ख़तीब ने आने में ताखिर की तो फरमाया बकर ईद की नमाज़ जल्द होनी चाहिए ताकि क़ुरबानी जल्द हो, जानवर बेचारे कैद में ना बने ना बंधे रहें। देर करेंगे तो जानवरों को देर तक बंद कर रखना पड़ेगा, दबा होकर वो अपनी मंजिल मुराद को पहुँच जाएँ। फिर खादिम ख़ास को बुलाकर कहा कि दारोगा मतबख से ताकीद कर दो, यानी मतबख का जो भी दारोगा है इंचार्ज है उसको हुक्म दो कि सलाम फेरते ही जाकर कुर्बानी करे, ताकि हम यारों के साथ, हम दोस्तों के साथ कुर्बानी के गोश्त से इफ्तार करें, इसलिए कि ये मुस्तहब है। इफ्तार यानी नाश्ता करें, इफ्तार से बात तो रोज़े का इफ्तार नहीं होता है क्योंकि ईद के दिन रोज़ा रखना हराम है। नाश्ता करें हम दोस्तों के साथ कुर्बानी के गोश्त से, कुर्बानी के गोश्त से नाश्ता करें इसलिए कि यह मुस्तहब है। इस असना में फेरोज़ शाह का वज़ीर खान जहाँ आया, उसको देखकर पूछा कि तुम्हारी कुबा यानी ये तुम्हारी जो चादर है या जो तुम्हारा जुब्बा है मशरूअ है, जायज़ है? जवाब दिया मशरूअ है। फिर पूछा यानी ये जो कपड़ा है ये सूती कपड़ा है या रेशमी? जवाब दिया सूती। फिर फरमाया तुम अपने बाल के जोड़े खोलकर आगे डाल देना वरना नमाज मकरूह हो जाएगी। बाल में कोई चीज़ और दूसरे मशरूई बाल लगा के आया था तो हज़रत फरमाएंगे इसको निकाल दो वरना नमाज मकरूह हो जाएगी। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम अपने बाल को खोल दो ताकि वो भी तुम्हारे साथ सजदा करें, यानी बालों का जुटू बना के छोटा बना के रखा था चोंडा, मना है हराम है मर्दों के लिए, ताकि वो भी तुम्हारे साथ सजदा करे। इसी सिलसिले में फरमाया बाद नादान रेशम के कपड़े पहनकर नमाज पढ़ते हैं, ऐसी नमाज उनके मुंह पर मारी जाती है, यानी शराही लिबास होना चाहिए गैर शराही लिबास। इसी दरमियान में सुल्तान फेरोज शाह के काजी काजिल कुजात चीफ जस्टिस सदर जहान ने कदम वसी हासिल की, यानी बादशाह का मुकर्रर करदा जो चीफ जस्टिस था काजिल कुजात, उन भी हजरत के पास आके हजरत के पैरों में गिर गए। और नमाज के बाद अपने यहाँ मदऊ किया, अपने वहाँ दावत दिया। नमाज शुरू हुई तो खतीब से दूसरी रकात की तकबीरों में सहू हो गया, भूल गया, कुछ गड़बड़ हो गई समझे। नमाज के बाद उलमा ने सहू के बारे में हज़रत मखदूम जहानिया से रुजू किया, हजरत से पूछे, फरमाया ईदेन की तकबीरात वाजिब हैं, मुनासिब तो यह है कि नमाज फिर से पढ़ी जाए लेकिन मजमा गथीरे इआदे में लोगों को जहमत होगी दोबारा पढ़ने में, इसलिए इआदे की ज़रूरत नहीं। खतीब के खुतबे के बाद हजरत मखदूम ने 4 रकात नमाज और पढ़ी और अपने हमराइयों से भी पढ़वाई, साथियों से। अभी वह नमाज पढ़ ही रहे थे कि 10 बोसी के लिए लोगों का हुजूम मजमा जमा हुआ, हर तरफ एक शोर बपा हुआ बरपा हुआ, गड़बड़ होने लगी। मुश्किल से पालकी लाई गई और जब पालकी पर सवार होकर रवाना हो गए तो लोग पालकी के साथ दौड़ते थे, कोई पालकी को चूमता और कोई पालकी उठाने वालों को चूमता। हुजूम ज़्यादा बढ़ा, लोग ज़्यादा बढ़ गए तो खुद्दाम ने लोगों को मुंतशिर किया, अलग अलग किए कि हुजूम की कसरत से कोई हलाक ना हो जाए। सदर जहान भी पालकी के साथ साथ थे और जब उनके घर पर पहुँचे तो वहाँ आइम्मा उलमा कुज़ात
जज, सुदूर, सदर और दूसरे अकाबिर पहले से मौजूद थे, जिन्होंने उठकर तआज़ीम की। अस्नाए गुफ्तगू में, गुफ्तगू के दौरान हज़रत मखदूम ने सदर जहाँ को मुखातब करके फरमाया,